You are tuned to All India Radio. Inked in 2018, linked in 2020. We now bring you listeners a radio report on the inauguration of submarine optical fibre cable connectivity between Chennai and Andaman and Nicobar Islands with the Hon'ble Prime Minister of India today. The nation is in a tearing a hurry towards progress and creating new milestones. It appears as if the nation is trying to catch up with the rest of the world and is trying to make up for being in a time warp. The people are demanding, the PM is even more supplying, and this spree of never-ending demand-supply is sporting a competitive spirit and the country is rejoicing. Well, listeners, in continuation with the slew of projects being announced and inaugurated, today morning at about 10:30 a.m., the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, inaugurated through video conferencing the submarine optical fibre cable connectivity between Chennai and Andaman and Nicobar Islands. The video conference was participated by the Lieutenant Governor of Andaman and Nicobar, Admiral D.K. Joshi, Minister of State with the Ministry of Electronics and Information Technology, Shri Sanjay Dhotre, Member of Parliament of the Isles, Shri Kuldeep Sharma, Secretary of the Ministry and other senior officials of the department. Details of cable link, its potential for high internet speeds, net connectivity were shared by Chief General Manager of BSNL Submarine Cable Wing, Shri Munendranath. Presently, Andaman and Nicobar Islands is connected with the satellite bandwidth of about 4G capacity, which is limited and costly. Now with the launch of Submarine Cable project, we are providing 200G capacity in redundancy, which means a total capacity of 400 Gbps, and if you take, it is about 100 times more than the satellite bandwidth which is existing currently. So after the launch of this project, Andaman and Nicobar Islands will have high-speed internet capacity and it can have 4G and 5G mobile services also. The welcome address was delivered by the Cabinet Minister, Shri Ravi Shankar Prasad with the Ministry of Electronics and Information Technology. माननीय प्रधानमंत्री जी, आज बहुत ही ऐतिहासिक दिन है कि आज 2313 किलोमीटर लंबी सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर चेन्नई से अंडमान को हम जोड़ रहे हैं, जिसका उद्घाटन आपके कर कमलों से हो रहा है। इसे बीएसएनएल एग्जीक्यूट कर रहे हैं एनईसी के माध्यम से। फंडिंग भारत सरकार की है और टीसीआईएल ने इसका प्रोजेक्ट बनाया है। और आज वैसे अंडमान निकोबार में ये देश के लिए सौभाग्य की बात है कि डिजिटल इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, ये आपके दोनों सपनों की एक प्रकार से प्रतिमूर्ति ये सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर और यशस्वी बनाएगा। वहां के लोगों को उत्साह, योगदान, अवसर, नियोजन सब मिलेंगे। (2,313 kilometers long submarine optical fiber will also connect Port Blair to Swaraj Dweep, earlier known as Havelock, Little Andaman, Car Nicobar, Kamota, Great Nicobar, Long Island and Rangat. And the link between Chennai, Port Blair and Swaraj Dweep has been inaugurated by the Prime Minister earlier today. This cable link will deliver bandwidth of 2 into 200 gigabits per second between Chennai and Port Blair and 2 into 100 gigabits per second between Port Blair and other islands. Interestingly, the foundation stone for the project was laid by the Prime Minister in December 2018 at Port Blair. In his address, the Prime Minister spoke about the advantages for Andaman citizens because of this facility and its importance in various sectors like education, business, telemedicine, tourism, the employment opportunities potential it could offer. Besides, he laid emphasis upon developing the islands as an economic, strategic cooperation and coordination center. साथियों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को नमन करते हुए करीब 1.5 वर्ष पहले मुझे सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल कनेक्टिविटी परियोजना के शुभारंभ का अवसर मिला था। मुझे खुशी है कि अब इसका काम पूरा हुआ है और आज इसके लोकार्पण का भी सौभाग्य मुझे मिला है। चेन्नई से पोर्ट ब्लेयर से लिटिल अंडमान और पोर्ट ब्लेयर से स्वराज द्वीप तक अंडमान निकोबार के एक बड़े हिस्से में ये सेवा आज से शुरू हो चुकी है। मैं अंडमान निकोबार के लोगों को
इस सुविधा के लिए अनंत अवसरों से भरी इस कनेक्टिविटी के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं। स्वतंत्रता दिवस से पहले ये अंडमान के लोगों के लिए एक प्रकार से 15 अगस्त के पूर्व इसी सप्ताह एक स्नेह भरे उपहार की तरह ये अवसर मैं देखता हूं। गहरे समंदर में सर्वे करना, केबल की क्वालिटी मेंटेन रखना, विशेष जहाजों के जरिए केबल को बिछाना ये आसान नहीं है। ऊपर से ऊंची ऊंची लहरें, तूफान और मानसून की रुकावट। जितना बड़ा ये प्रोजेक्ट था उतनी ही विराट चुनौतियां भी थी। हमारा समर्पण रहा है कि देश के हर जन, हर क्षेत्र तक आधुनिक सुविधाएं पहुंचे और हर नागरिक का जीवन आसान बने। हमारा समर्पण रहा है कि राष्ट्र की सुरक्षा से जुड़े बॉर्डर एरिया और समुद्री सीमा पर बसे क्षेत्रों का तेजी से विकास हो। साथियों, अंडमान निकोबार को बाकी देश और दुनिया से जोड़ने वाला ये ऑप्टिकल फाइबर प्रोजेक्ट ईज ऑफ लिविंग के प्रति हमारी प्रतिबद्धता का प्रतीक है। अब अंडमान निकोबार के लोगों को भी मोबाइल कनेक्टिविटी और तेज इंटरनेट की वही सस्ती और अच्छी सुविधाएं मिल पाएगी जिसके लिए आज पूरी दुनिया में भारत अग्रणी है। अब अंडमान निकोबार के लोगों को, बहनों को, बच्चों को, युवाओं को, व्यापारियों, कारोबारियों को भी डिजिटल इंडिया के वो सभी लाभ मिल पाएंगे जो बाकी देश के लोगों को मिलते आ रहे हैं। ऑनलाइन पढ़ाई हो, टूरिज्म से कमाई की बात हो, बैंकिंग ऑपरेशंस हो, शॉपिंग हो या टेलीमेडिसिन दवाइयां हो, अब अंडमान निकोबार के हजारों परिवार को भी ये ऑनलाइन व्यवस्थाएं मिल पाएगी। साथियों, आज अंडमान को जो सुविधा मिली है उसका बहुत बड़ा लाभ वहां जाने वाले टूरिस्टों को भी मिलेगा। बेहतर नेट कनेक्टिविटी आज किसी भी टूरिस्ट डेस्टिनेशन की सबसे पहली प्राथमिकता हो गई है। अंडमान निकोबार के इकोनॉमिक स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन का ये प्रमुख केंद्र है। हिंद महासागर हजारों वर्षों से भारत के व्यापारिक और सामर्थ्य का सेंटर रहा है। अब जब भारत इंडो पैसिफिक में व्यापार, कारोबार और सहयोग की नई नीति और रीति पर चल रहा है, तब अंडमान निकोबार सहित हमारे तमाम द्वीपों का महत्व और अधिक बढ़ गया है। एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत पूर्वी एशियाई देशों और समंदर से जुड़े दूसरे देशों के साथ भारत के मजबूत होते रिश्तों में अंडमान निकोबार की भूमिका बहुत अधिक है और ये निरंतर बढ़ने वाली है। During the course of his address, the Prime Minister also spoke about the expansion of the high-impact project in 12 islands of Andaman and strengthening of road connectivity like North and Middle Andaman road connectivity, construction of 2 big bridges, widening of NH4 and development of the airport at Port Blair to be able to handle 1,200 passengers in a few months from now. He briefed about all the connectivities of air, water and land and concrete plans which are in various stages of implementation. Further, साथियों, अंडमान और निकोबार के 12 आइलैंड्स में हाई इंपैक्ट प्रोजेक्ट का विस्तार किया जा रहा है। मोबाइल और इंटरनेट कनेक्टिविटी की एक बहुत बड़ी समस्या का समाधान तो आज हो चुका है। इसके अलावा रोड, एयर और वाटर के जरिए फिजिकल कनेक्टिविटी को भी सशक्त किया जा रहा है। नॉर्थ और मिडल अंडमान की रोड कनेक्टिविटी को मजबूत करने के लिए 2 बड़े ब्रिज और NH4 के चौड़ीकरण पर तेजी से काम हो रहा है। पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट में एक साथ 1200 यात्रियों को हैंडल करने की कैपेसिटी आने वाले कुछ महीनों में बनकर तैयार हो जाएगी। इसके अलावा दिगलीपुर, कार निकोबार और कैम्बेल बे में भी एयरपोर्ट ऑपरेशन के लिए तैयार हो चुके हैं। स्वराज द्वीप, शहीद द्वीप और लॉन्ग आइलैंड में पैसेंजर टर्मिनल, फ्लोटिंग जेटी जैसे वाटर एरोड्रोम इंफ्रास्ट्रक्चर भी आने वाले कुछ समय में बनकर तैयार हो जाएंगे। इसके बाद यहां उड़ान योजना के तहत सी प्लेन की सेवाएं शुरू हो जाएगी। इससे एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड की कनेक्टिविटी
मजबूत होगी और आने जाने में आपका समय भी कम लगा करेगा। As part of Atmanirbhar Bharat, waterways, ports network need to be strengthened, and work in this sector has been steadily progressing since the past 6 to 7 years. Fisheries sector too will receive a boost with seaweed testing and pilot projects being conducted at Port Blair. Ease of business and maritime logistics in the ocean region are being enhanced, and as part of port network capacity and capability that are being enhanced throughout the country, Great Nicobar would become an ocean trade hub in the near future, said the Prime Minister, and he further added, साथियों, आने वाले समय में अंडमान निकोबार पोर्ट लेड डेवलपमेंट के हब के रूप में विकसित होने वाला है। अंडमान निकोबार दुनिया के कई पोर्ट से बहुत कॉम्पिटिटिव डिस्टेंस पर स्थित है। आज पूरी दुनिया ये मान रही है, जिस देश में पोर्ट्स का नेटवर्क और उनकी कनेक्टिविटी बेहतर होगी, वहीं 21वीं सदी के ट्रेड को गति देगा। ऐसे में अंडमान निकोबार में हो रहे इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े कार्य उसे विकास की नई ऊंचाइयों पर पहुंचाएंगे। साथियों, आज जब भारत आत्मनिर्भरता के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है, ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में ग्लोबल सप्लाई और वैल्यू चेन के एक अहम प्लेयर के रूप में खुद को स्थापित करने में जुटा है, तब हमारे वाटरवेज और हमारे पोर्ट्स के नेटवर्क को सशक्त करना बहुत जरूरी है। बीते 6-7 साल में पोर्ट डेवलपमेंट और पोर्ट लेड डेवलपमेंट को लेकर जो काम हो रहा है, उससे देश को नई ताकत मिल रही है। 3 दशक के इंतजार के बाद वेस्ट कोस्ट में भारत के पहले डीप ड्राफ्ट ग्रीन फील्ड सी पोर्ट को सैद्धांतिक मंजूरी दी जा चुकी। इसी तरह ईस्ट कोस्ट में डीप ड्राफ्ट इनर हार्बर के निर्माण का काम भी तेजी से चल रहा है। अब ग्रेट निकोबार में करीब 10,000 करोड़ रुपए की संभावित लागत से ट्रांसशिपमेंट पोर्ट के निर्माण का प्रस्ताव है। कोशिश ये है कि आने वाले 4-5 साल में इसके पहले फेज को पूरा कर लिया जाए। एक बार जब ये पोर्ट बनकर तैयार हो जाएगा, तो यहाँ बड़े बड़े जहाज भी रुक पाएंगे। इससे समुद्री व्यापार में भारत की हिस्सेदारी बढ़ेगी, हमारे युवाओं को नए मौके मिलेंगे। साथियों, आज जितना भी आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर अंडमान निकोबार में तैयार हो रहा है, वो ब्लू इकोनॉमी के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। ब्लू इकोनॉमी का एक अहम हिस्सा है फिशरीज, एक्वाकल्चर और सीवीड फार्मिंग। सीवीड के फायदे को लेकर आज दुनिया में चर्चा हो रही है। कई देश इसकी संभावनाओं को एक्सप्लोर कर रहे हैं। मुझे खुशी है कि अंडमान निकोबार में इसकी संभावनाओं को तलाशने के लिए पोर्ट ब्लेयर में जो पायलट प्रोजेक्ट चलाया गया था, उसके नतीजे उत्साहित करने वाले हैं। अब इसकी खेती को आइलैंड्स में प्रमोट करने के लिए स्टडी शुरू हो चुकी है। अगर ये प्रयोग बड़े स्केल पर सफल होते हैं, तो इसको देश में अन्य जगह पर भी विस्तार किया जा सकता है। Inked in 2018, linked in 2020. You just listened to a radio report on the inauguration of Submarine Optical Fibre cable connectivity between Chennai and Andaman and Nicobar Islands with the Hon'ble Prime Minister of India today. This radio report, broadcast from the studios of Akashvani, Delhi, is a contribution of AR Chennai.